أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز دوستوں آئیڈیا فاؤنڈیشن فورم میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں پچھلے اردو کے لیکچر 204 میں ہم نے تحقیقی عنوان قرآن ایک الہامی کتاب ہے ڈیوائن بک کے حوالے سے گفتگو کا آغاز کیا تھا یعنی قرآن حکیم کلام الہی ہے کلام الہی جس میں اللہ نے انسان کو اپنی الوہیت اور کائنات کے پیچھے کار فرما الوہی نظام سے متعارف کرانے کے لیے بڑی گرم جوشی سے براہ راست گفتگو فرمائی ہے اللہ کریم قرآن حکیم کی وساطت سے انسان کو رضائے الہی کو جاننے پہلی بات رضائے الہی کو جاننے اس کی انتہائی فرما برداری سے پیروی کرنے اور کائنات کے وسائل کو بنی نوئے انسان کی فلاح کے لیے مؤثر ترین انداز میں بروئے کار لانے کے لیے رہنمائی کرنا چاہتا ہے مسلمانوں کے لیے قرآن کی الوہیت پر ایمان کے ساتھ ساتھ سابقہ آسمانی صحیفوں پر ایمان لانا چھ ارکان ایمان کا حصہ ہے اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا لہذا ایک مسلمان قرآن حکیم کی الوہیت اور سچائی پر دل سے یقین رکھتا ہے جبکہ اکثر یہودی اور عیسائی اور خدا کے منکرین قرآن کی الوہیت کا انکار کرتے رہے ہیں یا اس پر شکوک و شبہات پیدا کرتے رہے ہیں لہذا لیکچرز کے موجودہ سلسلے کا مقصد قرآن کی الوہیت پر تاریخی طور پر اٹھائے گئے شکوک و شبہات کو دور کرنا ہے اس مقصد کے لیے تقریباً 1500 سال قبل قرآن حکیم میں منکشف کیے گئے حقائق کی صداقت پر مبنی کچھ مدبر دلائل پیش کیے جائیں گے جن کا علم انسان کو تحقیق اور مشاہدے کے جدید سائنسی آلات کی دستیابی کے بعد ابھی حال ہی میں ہو سکا اختصار کے پیش نظر لیکچرز کے اس سلسلے میں صرف 11 دلائل کی نشاندہی کی گئی ہے جس کی پہلی دلیل منکرین کو اللہ کا چیلنج پچھلے لیکچر میں زیر بحث آئی تھی آج ہم دوسری دلیل پر توجہ مرکوز کریں گے جس کا عنوان ہے نامعلوم حقائق پر قرآن کے سچے انکشافات تو عزیز دوستو 19ویں اور 20ویں صدی سائنسی انقلاب کا دور ہے یہ انقلاب خلائی جہازوں غوطہ خوری کے آلات الیکٹرون مائکروسکوپ ہائی پاور ٹیلیسکوپ آثار قدیمہ کی کھوج لگانے والے جدید آلات جیسی ایجادات کی بدولت ممکن ہوا ان ایجادات کے پس منظر میں مادی اشیاء اور ارد گرد کے نظاموں کے پیچھے متحرک قوتوں کو تلاش کرنے کی طویل انسانی کوششیں کار فرما رہی ہیں اس سے انسان کا اپنی ذات زمین اور کائنات کے بارے علم میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے سائنسی تحقیقات اور مشاہدے کے لیے مسلسل جستجو نے انسان کو خرافات اور جہالت کے اندھیروں سے نکال کر اسے ان چیزوں کے واضح علم کی طرف متوجہ کیا ہے جو پہلے نامعلوم تھی جبکہ اس طرح کے بہت سے نامعلوم مظاہر فطرت 1500 سال پہلے قرآن حکیم میں منکشف ہو چکے تھے تاہم قرآن حکیم میں نازل شدہ حقائق کی تفہیم کیا ہے یعنی سمجھ بوجھ انسان کی فکری نشو و نما اور قرآن کی آیات کو زندگی کے ابھرتی ہوئی حقیقتوں سے جوڑ کر اس سے حکمت کے موتی تلاش کرنے کی جہد مسلسل کے ساتھ فروغ پاتی ہے ایک تو انسانی فکری نشو و نما اور اس کو
इंसानी जो मॉडर्न तहकीक और इल्म है उससे मिला के तब ये चीज़, ये जो कुरान का इल्म है फ़रोग पाता है। आज साइंस की शायद ही कोई ऐसी दरियाफ्त हो जिसकी पेशगी मालूमात, एडवांस इंफॉर्मेशन कुरान हकीम की आयात में ना मिलती हो। अगर हम साइंसी दरियाफ्तों के बाज़ शोबों में कुरान हकीम का नुक्ता नज़र तलाश करने में नाकाम रहते हैं तो उसकी वजह कुरान हकीम के सीखने और समझने में हमारी अपनी कोताहियाँ, तंग नज़री और फिक्री जमूद है। लिहाजा अगर हम साइंसी जहन के साथ कुरान की तफहीम यानी समझ बूझ को इस्तकामत के साथ परसिस्टेंटली बढ़ाने की कोशिश जारी रखें और कुरान की आयात में मौजूद साइंसी मालूमात की निशानदही करने में पेश पेश रहें तो इससे इंसानियत की इज्तमाई भलाई के लिए साइंसी तरक्की के पहिए को तेज़ करने में मदद मिल सकती है। तो अज़ीज़ दोस्तों, हालिया दिनों में, आज के दौर में कुरान हकीम की आयात में जदीद साइंसी ऐजादात से मुतल्लिक पेश की मालूमात तलाश करने के लिए मुतअद्दद मुतालियात किए गए हैं, बहुत सी स्टडीज़ की गई हैं जिनसे हज़ारों ऐसी दरियाफ्तों की निशानदही की गई है जिनकी पेश की मालूमात कुरान हकीम में वाज़ह तौर पर या अलामती तौर पर अशारतन मौजूद थी। इन इनकशाफात का दायरा साइंस के हर शोबे तक फैला हुआ है, चाहे वो कॉस्मोलॉजी हो या एस्ट्रोनॉमी हो, एस्ट्रोलॉजी हो या एस्ट्रोफिजियोलॉजी हो, जियोलॉजी हो या ओशियोनॉलॉजी हो, हाइड्रोलॉजी हो या बायोलॉजी हो या फिजियोलॉजी हो, एम्ब्रियोलॉजी हो या एनाटॉमी हो, फिजिक्स हो या मेटाफिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या मिनरोलॉजी हो, ह्यूमनोलॉजी हो या साइकोलॉजी हो, नबातियात हो या हैवानियात वगैरह वगैरह, हर इलम में, तमाम अलूम में इन अलूम की ताज़ा तरीन पेशरफ्त के अशारात भी आपको कुरान हकीम में मौजूद मिलेंगे। गौरतलब बात यह है कि ये हकायक कुरान हकीम ने 1500 साल कबल उस वक्त मुनकशिफ किए थे जब अकली महदूदियत और तहकीक व मुशाहदे के ज़रूरी आलात की अदम दस्तयाबी के सबब इंसान के लिए ऐसी मालूमात का सुराग लगाना तो दूर की बात है, उनका तसव्वुर भी नामुमकिन था। ये हकायक हालिया दिनों में इंतहाई ताकतवर खलाई जहाज़ों, चांद सितारों पर कमंदे डालने वाले जहाज़ों, गहराई तक रसाई करने वाले समुद्री जहाज़ों, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, फलकियाती रिफ्रैक्टर और फ़ज़ाई हदूद का मुशाहिदा करने वाली दूरबीन, आसार कदीमा के जदीद आलात वगैरह वगैरह की ऐजादात से इंसानी इलम में आए हैं। लिहाजा इंसान ज़मीन और कायनात के बारे में कुरान मजीद में छठी सदी के आखिर और सातवीं सदी के इब्तदाई दौर में मुनकशिफ होने वाले हकायक का, जिनको साइंस माजी करीब में तहकीक और मुशाहदे के जदीद तरक्की याफ्ता आलात की मदद से जान सकी, साइंसी मेयार पर साबित हो जाना एक ऐसी दलील है जो बग़ैर किसी शक और अबहाम के कुरानी आयात की अलूहियत को साबित करती है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? इसी तरह कुरान हकीम में सैकड़ों तारीखी पेशींगोइयाँ की गई हैं जो वक़्त गुज़रने के साथ साथ दुरुस्त साबित हुई, जो कुरानी आयात की अलूहियत की तस्दीक करती हैं। मज़ीद ये कि कई तारीखी गलतफहमियाँ, ये तारीखी गलतफहमियाँ क्या होती हैं, हिस्टोरिक फैलेसीज, ऐसे ही ना किसी हवाले के बग़ैर किसी तहकीक के जो चल रही होती है, ऐसी कई तारीखी गलतफहमियाँ थी जिनको कुरानी आयात ने दुरुस्त किया था और बाद हज़ार
आसार कदीमा के सर्वों और तहकीकी काफ़िशों से उन कुरानी इनकशाफात की सच्चाई की तस्दीक हो गई। अब ज़रा सोचिए कि अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 20वीं सदी की टेक्नोलॉजी तक रसाई हासिल न थी तो उनको या किसी और इंसान को इस आसमानी किताब का मुसन्निफ कैसे समझा जा सकता है जिसने उन हकायक का इंकशाफ किया जिनका उस दौर में जान लेना इंसान के लिए मुमकिन ही नहीं था। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, कुरान हकीम की मौजज़ाती नौइयत पर जिसका हमने मुख्तसरन ज़िक्र किया है, आइंदा लेक्चर्स में तफसील से गुफ्तगू की जाएगी। ताहम आज की नशिस्त में हम कुरान के की मौजज़ाना नौइयत और अलूहियत को उजागर करने वाली चंद कुरानी आयात और साइंसी दुनिया के चंद मुमताज़ मुफक्करीन के तबसरों पर बात करेंगे। कुरान हकीम की अलूही खसूसियत को जाहिर करने वाली मुतअद्दद आयात हैं, बहुत सी हैं। वक्त की कमी की वजह से सिर्फ 5 का हवाला देना चाहूँगा। सूरह फुस्सिलात की आयत 53 अल्लाह के उस अजीम वायदे को बयान करती है, अल्लाह का जो वायदा है जिसमें आने वाले वक्तों में इंसान को अपनी ज़ात सेल्फ और कायनात के बारे में इल्म में इजाफा करने के बारे में किया गया था। यानी वायदा था कि मैं इंसान के यूनिवर्स और सेल्फ के बारे में इल्म में इजाफा करूँगा जिससे कुरान की सच्चाई को मज़ीद वाज़े और बामानी तौर पर समझा जा सकेगा। आयत के अल्फाज नोट फरमाइए, तर्जमा पेश करता हूँ। हम उन्हें कायनात में यानी यूनिवर्स में और ख़ुद उनके अंदर इंसान के अंदर अपनी अलामतें दिखाएंगे। अल्लाह फरमा रहे हैं मैं अपनी अलामतें दिखाऊंगा यहाँ तक कि उन पर ये वाज़े हो जाए कि यही सच्चाई है, यानी ये कुरान हकीम ही हिकमत और सच्चाई है। सूरह आले इमरान की आयत 44 उस तारीख़ी वाक़े को बयान करती है जब कुरान अंदाज़ी के ज़रिए हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के हक़ में हज़रत मरियम की तहवील का फ़ैसला किया गया कि हज़रत मरियम को किसकी तहवील में दिया जाएगा। तमाम दावेदारों के कलम दरियाए उर्दन में फेंक दिए गए जहां हज़रत ज़करिया के कलम के अलावा तमाम कलम डूब गए। यानी हज़रत ज़करिया के हक़ में फ़ैसला आ गया। आयत के अल्फाज पर गौर करें, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गैब की खबरें हैं जो हम तुमको वही के ज़रिए से बता रहे हैं, वरना तुम उस वक़्त वहाँ मौजूद न थे जब हैकल के खादिम ये फ़ैसला करने के लिए कि मरियम का सरपरस्त कौन होगा अपने अपने कलम फेंक रहे थे, दरिया में फेंक रहे थे, और न तुम उस वक़्त हाज़र थे जब उनके दरमियान झगड़ा बरपा था। कुरान के अल्फाज बहुत खूबसूरत होते हैं। सूरह यूसुफ की आयत 102 हज़रत यूसुफ के ख़िलाफ़ उसके भाइयों की साजिश को मुनकशिफ करती है। सुनिए, ऐ मोहम्मद, ये किस्सा गैब की खबरों में से है जो हम तुम पर वही कर रहे हैं, वरना तुम उस वक़्त मौजूद न थे जब यूसुफ के भाइयों ने आपस में इत्तफाक करके साजिश की थी। सूरह नमल की आयत 65 वाज़ह तौर पर बयान करती है कि इल्म गैब तो सिर्फ अल्लाह ताला की ही एक खसूसियत है। अल्लाह ताला जब और जहाँ चाहे अपने बंदों पर इल्म गैब की एक ख़ास मकदार जाहिर कर सकता है, जैसा कि उसने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान की शक्ल में अलूही इल्म नाजल किया। अल्लाह की तरफ से अपने रसूलों तक इल्म गैब पहुँचाने के इस अमल को कुरानी इस्तलाह में वही कहते हैं। बस
गैब का जानने वाला सिर्फ अल्लाह ही है और कोई नहीं है। आइए आयत के अल्फाज देखते हैं। इनसे कहो, अल्लाह के सवा आसमानों और ज़मीन में कोई गैब का इल्म नहीं रखता, और वो नहीं जानते कि कब वो उठाए जाएंगे। उनकी रुख्सत इस दुनिया से कब हो जाएगी? जब इल्म गैब नहीं है, तो अगर इल्म गैब की चीज़ें कुरान में मौजूद हैं तो वो अल्लाह का कलाम हुआ। सूरह अल-कसस की आयत 44 में उस तारीख़ी वाक़या का बयान है जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर के पहाड़ पर अहकाम इलाही से नवाजा गया था। आयत पर गौर फरमाएं। ऐ मोहम्मद, तुम उस वक़्त मगरबी जानिब मौजूद न थे जब हमने मूसा को ये फरमाने शरीयत अता किया, और ना तुम शाहिदीन में शामिल थे, यानी देखने वालों में थे। अज़ीज़ दोस्तों, कुरान हकीम की मौजज़ाती नौइयत और अलूहियत के बारे में दुनिया के मारूफ मुफक्करीन आलिम उलमा की एक बड़ी तादाद ने बड़े फ्राख दिलाना और मायने खेज मीनिंगफुल अल्फाज में इजहार ख्याल किया है। वक्त की कमी के पेश नज़र उनमें से सिर्फ चंद एक को यहाँ आपके साथ शेयर करने के लिए मुंतखब किया गया है। पेरिस यूनिवर्सिटी के डॉक्टर मॉरिस बोकाइल ने कुरान हकीम का गहरा इल्म हासिल किया और इस नतीजे पर पहुँचे कि यह एक आसमानी किताब है जिसने उस दौर में साइंसी मयार की कतई डेफिनेट मालूमात फराहम की है, जब ऐसी मालूमात तक रसाई हासिल करना इंसानी तौर पर नामुमकिन था। उसने लिखा है, जदीद इलम की रोशनी में कुरान का मुकम्मल तौर पर गैर जानबदाराना जायज़ा हमें दोनों यानी जदीद इलम और कुरान के दरमियान मुताबकत को जानने का ज़रिया बनता है। इससे हमें यह बात बिल्कुल नाकाबले फहम लगती है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का कोई शख्स उस दौर के इल्मी हालात के पेश नज़र इस तरह के बयानात लिख सकता है। इस तरह की जांच परख कुरानी वही को उसका मुनफरिद मकाम फराहम करती है और गैर जानबदार साइंसदान को मजबूर करती है कि वो इस हकीकत की वजाहत फराहम करने में अपनी नाअहली का एतराफ करे, जिसकी वजह उसकी सोच व फिक्र का मादी इस्तदलाल में मुकय्यद होना है। क्या बात है। फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी में मॉलिक्यूलर और ह्यूमन जेनेटिक्स के प्रोफेसर डॉक्टर जो सिम्पसन ने कुरान हकीम की अलूहियत पर कुछ यूं तबसरा किया है, सुनिए। मेरे ख्याल में ना सिर्फ ये कि जेनेटिक्स और मज़हब के दरमियान कोई तसादम नहीं है, बल्कि मज़हब दर हकीकत कुछ रवायती साइंसी तरीकों में वही शामिल करके साइंस की रहनुमाई कर सकता है। जैसा कि कुरान में ऐसे बयानात मौजूद हैं जो सदियों बाद की साइंसी तहकीक से दुरुस्त साबित हुए हैं, इससे कुरानी इलम के इलहामी होने की तस्दीक होती है। ये कोई मुसलमान नहीं कह रहा, ये मगरब का एक फिलोसोफर पढ़ा लिखा शख्स कह रहा है। डॉक्टर मार्शल जॉनसन थॉमसन जेफरसन यूनिवर्सिटी में तरक्याती हयातियात के प्रोफेसर इस ज़मन में फरमाते हैं, सुनिए। एक साइंसदान के तौर पर मैं एम्ब्रियोलॉजी और डेवलपमेंट बायोलॉजी को समझ सकता हूँ, मैं कुरान के इन अल्फाज को समझ सकता हूँ जिनका तर्जमा मैंने देखा। अगर मैं अपने आप को उस दौर में मुंतकिल करूँ, ट्रांसपोज कर जाऊँ, जो कुछ मैं आज जानता हूँ और चीज़ों को बयान कर रहा हूँ, मैं उन चीज़ों को उस दौर में बयान नहीं कर सकता था जो कुरान में बयान की गई हैं। लिहाजा मुझे यहाँ इस तसव्वुर से मुतसादम कोई चीज़ नज़र नहीं आती कि जो कुछ पैगंबर इस्लाम
हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख सके उसमें खुदाई मुदाखलत शामिल थी, यानी खुदाई मुदाखलत ही थी, खुदाई पैगाम ही था जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की शक्ल में दिया। टोरंटो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ऑफ एनाटॉमी एंड सेल बायोलॉजी, ये मॉडर्न साइंसेस है, डॉक्टर कीथ एल मूर फरमाते हैं, कुरान में इंसानी तरक्की के बारे में बयानात की वजाहत करने में मदद करना मेरे लिए बहुत खुशी का बायस है। ये बात मेरे लिए वाज़े है कि ये बातें खुदा की तरफ से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची होंगी, क्योंकि इस इलम का ज़्यादातर हिस्सा कई सदियों बाद तक इंसान को दरियाफ्त नहीं हुआ था। इससे मुझे यकीन होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर खुदा के रसूल थे। जर्मनी की यूनिवर्सिटी मेंस में ज्यू साइंसेस के प्रोफेसर अल्फ्रेड क्रूनर अपनी राय इन अल्फाज में बयान करते हैं, मेरे ख्याल में यह तकरीबन नामुमकिन है कि वो यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात की मुश्तरक यक नुक्ति माखज, अंग्रेज़ी में इसको कॉमन ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स कहते हैं, इस जैसी चीज़ों के बारे में जान सकते थे। यानी 1500 साल पहले कौन जान सकता था कि ज़मीन, यूनिवर्स, तमाम चांद सितारों का एक कॉमन माखज सोर्स है, क्योंकि ये मामला तो साइंसदानों को पिछले चंद सालों में इंतहाई पेचीदा और जदीद तकनीकी तरीकों से मालूम हो सकी है। कोई शख्स जो 1400 साल पहले न्यूक्लियर फिज़िक्स यानी जौहरी तबीयात के बारे में कुछ नहीं जानता था, मेरे ख़्याल में अपने जहन से यह मालूम करने की पोजीशन में नहीं हो सकता था कि ज़मीन और आसमान की असल एक ही मौखस से थी। यानी ज़मीन और आसमान कभी एक थे, इंटेग्रल यूनिटी थे। कुरान कहता है ना कि ज़मीन एक वक्त में आसमान का हिस्सा थी, उसके बाद स्प्लिट हुई, उसकी तरफ इशारा है। या इसी तरह वो कहता है बहुत से दूसरे ऐसे ही सवालात जिन पर हम यहाँ बातचीत करते हैं ये इंसानी नहीं हो सकते, ये इल्हामी है। जापान की टोक्यो ऑब्जर्वेटरी के प्रोफेसर डॉक्टर योशिदी कोसान अपने तौसरात इन अल्फाज में देते हैं, मैं कुरान में फलकियाती हकायक को मालूम करके बहुत मुतासर हुआ हूँ, इम्प्रेस्ड। हमारे लिए जदीद फलकियात दान कायनात के बहुत छोटे छोटे टुकड़े का मुताला कर रहे हैं, हमने बहुत छोटे हिस्से को समझने के लिए अपनी कोशिशें मरकूज की हैं, क्योंकि दूरबीनों के इस्तेमाल से हम पूरी कायनात के बारे में सोचे बगैर आसमान के सिर्फ बहुत कम हिस्से देख सकते हैं। लिहाजा कुरान पढ़कर और सवालात के जवाब देकर मैं सोचता हूँ कि मैं कायनात की तहकीक के लिए अपने मुस्तकबिल का रास्ता तलाश कर सकता हूँ। यानी कुरान के थ्रू कुरान की विज़न जानकर मैं मुस्तकबिल में बहुत बड़ी बड़ी इजादात कर सकता हूँ। अमरीका में जियोलॉजी के प्रोफेसर पामर कुरान के अलूहियत पर अपनी राय इन अल्फाज में देते हैं, सुनिए, कुरान माजी, हाल और मुस्तकबिल पर बहस करता है। यानी कुरान कल भी था, कल भी सच्चाई थी, आज भी सच्चाई है और कल भी सच्चाई होगी। आगे फरमाते हैं, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में लोगों की सकाफ़ती सतह को नहीं जानता और ना ही उनके साइंसी सतह को जानता हूँ। अगर हम उस कदीम दौर में साइंसी सतह के पस्त होने और टेक्नोलॉजी की अदम मौजूदगी के बारे में जानते हैं तो इसमें कोई शक नहीं कि आजकल जो कुछ हम कुरान में पढ़ रहे हैं वो खुदा की तरफ से एक नूर है।
उसने यानी अल्लाह ने इसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्हाम किया, वही किया। अगर उस कदीम ज़माने में कुरानी मालूमात जैसी कोई दूसरी मालूमात मौजूद नहीं थी तो इससे इस ईमान को तकवीयत मिलती है कि खुदा ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बहुत बड़ी साइंस में से, बहुत बड़े इल्म में से थोड़ी सी मिकदार में इल्म भेजा था, वही किया था जिसे हमने हाल ही में दरियाफ्त किया है। यानी वो इल्म भेजा था 1400 साल पहले जिसको हम आज दरियाफ्त कर रहे हैं। हम अर्ज़ियात के मैदान में कुरान के साथ साइंस के मौजू में मुसलसल मुकालमे की उम्मीद कर रहे हैं, यानी सीखते रहेंगे। तो अज़ीज़ दोस्तों, ऐसे हज़ारों नामवर मुफक्करीन हैं जिन्होंने अपने एतमाद का इजहार किया है कि कुरान ने साइंसी मयार की ऐसी नफीस मालूमात का इनकशाफ किया है जिनका हासिल करना 1500 साल कबल इंसान के लिए नामुमकिन था। लिहाजा इन मालूमात पर मुहक्काना और मुदब्बराना गौर फिक्र कुरान हकीम की अलूहियत पर यकीन करने पर मजबूर करता है। इसके साथ हम अपनी आज की गुफ्तगू का इख्तिताम करते हैं। आज का लेक्चर नंबर 206 है, 206। पिछले लेक्चर्स की वीडियोस देखने के लिए ब्राह करम आइडिया फाउंडेशन के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इन लेक्चर्स की लिस्ट आइडिया फाउंडेशन की वेबसाइट www.ideafoundation.com.pk पर दस्तयाब है। दोस्तों, शिरकत के लिए आपका मशकूर हूँ। अल्लाह हाफिज़।